अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब और मैं मोहम्मद शकील। ये हमारे पास 43 इंच की KMC है जिसमें प्रॉब्लम थी कि नो साउंड था, इसमें आवाज़ नहीं थी। पिक्चर ठीक थी लेकिन साउंड का प्रॉब्लम था। तो अब हम इसे चेक करते हैं कि इसमें क्या मसला है साउंड का। इसका साउंड साउंड प्रॉब्लम है। अभी देखते हैं साउंड में क्या मसला आ रहा है। अब देखें, ये साउंड तो मैंने फुल खोला हुआ है लेकिन साउंड जो है ये नहीं आ रहा। अभी देखते हैं इसका क्या मसला साउंड का। इसमें ये साउंड आईसी है और साथ एक ये PF होता है, नॉन पोलर लगा होता है। ये देखिए आप, ये होता है। अगर ये भी वीक हो या शॉर्ट हो उसका भी प्रॉब्लम इशू आ जाता है। बाकी इसका एक ये इसकी पिन लगी है, इसकी भी चेक किया है मैंने लगा के। ये साउंड वाली है, कभी इसमें भी फॉल्ट आ सकता है लेकिन ये ठीक है। मसला इधर ही है, ये चेक करते हैं और फिर आपको मैं शेयर करता हूँ। तो इसका मसला हल हो गया है, आपको मैं दिखा देता हूँ। ये आप देखें, ये PF ये मैंने चेंज किया है। पहले वाला जो था वीक था। कभी इसका भी मसला आता है तो यहाँ से जो है ना साउंड सिस्टम जो होता है वीक हो जाता है, काम नहीं करता। यहाँ से इसका इतना प्रॉब्लम नहीं आता, यहाँ से भी आ जाता है। स्पीकर इसके जो दोनों थे वो ओके थे, ये सही थे। और मसला यहीं पे था PF का। PF जो है मैंने चेंज किया है और जिससे इसका जो है ना ऑडियो साउंड IC जो है ये पहले भी सही काम कर रहा था। जहन में था कि ये IC का फॉल्ट है। कभी कभी आदमी ये समझता है कि ये ख़राब है, चेंज करता है, फिर भी वैसे का वैसे। कोशिश करनी चाहिए। ये छोटे PF लगे हुए हैं, ये बड़े हैं, ये इसके साथ साथ जो है ये चेक किया करें, इनमें कोई भी वीक हो या शॉर्ट हो फिर भी साउंड जो होगा वो नहीं आएगा। कभी आएगा, कभी ख़त्म हो जाएगा, ऐसा ही है। कभी आता है, कभी जाता है, यही था। और ये बोर्ड भी जो है 708D मॉडल है, स्मार्ट बोर्ड है। तो ये था इसका प्रोसेसर। मैं अभी इसकी साउंड सेटअप भी आपको चेक करवा देता हूँ। अभी इसका दोबारा साउंड सेटअप चेक करते हैं। मैंने केबल लगा दी है, अब देखता हूँ साउंड की क्या, क्योंकि अब उसकी हीट जो है बहुत कम आ रही है साउंड IC की। और इस मॉडल पे रिमोट ये चलता है, आप देख लें। इस मॉडल पे कभी आपको ज़रूरत हो तो इस मॉडल का ये रिमोट है। ये देखें आप, ये रिमोट नोट कर लें। चाइना का है, होम है, मीनू है, इनपुट है। ये अभी इनपुट से हम ये हो गया, ठीक हो गया। ये था इसका मसला जो मैंने आपसे शेयर किया है। तो अभी आवाज़ हमारी क्लियर है। ये देखिए, ओके। तो रिमोट भी आप देख रहे हैं, इस मॉडल को ये रिमोट लगता है। मॉडल भी मैंने आपसे शेयर किया है। कभी आपको रिमोट चाहिए तो ये आप चेक कर लें। ये इसका रिमोट है KMC। और ये है इसका सारा सेटअप। ये PF देख रहे हैं आप, यही था डैमेज जो मैंने चेंज किया। ओके, अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।